आज था संडे। हमारे रियांशी सुबह से पीछे पड़े थे हमारे पापा, टॉय ठीक कर दो। हमने भी सोचा आज हमारी छुट्टी है, चलो इनके टॉय सही कर देते हैं। अब टॉय सारे ठीक हो गए हैं तो देखो इन्होंने ऐसे मार्केट लगा रखी है, सारे टॉय को लाइन में लगा दिया है। बेटा किसने ठीक किए थे ये? पापा ड्यूटी नहीं गए आज? ना। क्यों? छुट्टी थी, संडे था। संडे, अच्छा, इसीलिए आपने अपने टॉय सही करा लिया आज हैं?